Hello students, good morning. Today our phonics subject class and this is your phonic books. Okay? आज आपका phonics subject का क्लास है और ये आपका phonic का बुक्स है। आज हम लोग ए बुक्स में सीखेंगे phonic साउंड ई से एस तक। ओके? सो देखो कैपिटल लेटर ई उसके साथ स्मॉल लेटर ई भी है। तो ई सेज ए, ई सेज क्या होता है ए। सो देखो इसमें कितना सारा पिक्चर्स है। तो ई फॉर क्या होता है, ई फॉर एलिफेंट, ई फॉर एग, ई फॉर इंजिन, ई फॉर एल्बो। हो गया, तो ये हो गया आपका ई साउंड। फिर एफ, नेक्स्ट क्या है एफ, कैपिटल लेटर एफ उसके साथ स्मॉल लेटर एफ। ठीक है, तो एफ सेज क्या होता है, एफ सेज फॉर, एफ सेज फॉर। ओके, सो एफ फॉर फ्लैग, एफ फॉर फिंगर, एफ फॉर फायर, एफ फॉर फिश। ठीक है, अभी नेक्स्ट जी, कैपिटल लेटर जी विथ स्मॉल लेटर जी। तो जी सेज क्या होता है, जी सेज ग। ठीक है, जी सेज क्या होता है ग। ठीक है, तो जी फॉर गर्ल, जी फॉर गोट, जी फॉर ग्रेप्स एंड जी फॉर ग्लास। ठीक है, नेक्स्ट एच, इसमें भी देखो कैपिटल लेटर एच विथ स्मॉल लेटर एच। एच सेज ह, एच सेज क्या होता है ह। ठीक है, सो एच फॉर हार्ट, H for horse, H for hen and H for hand। ठीक है, तो ये हो गया आज का आपका ई से एस तक फोनिक साउंड। ठीक है, तो ये आपको घर पे सिर्फ लर्न करना है, इसको सिर्फ पढ़ना है। ठीक है।